अनघा मैडम नमस्कार। डॉक्टर अनघा मैडम नमस्कार। नमस्कार मैडम। हाँ मैडम, अपन स्टार्ट करूँ। ओके नमस्ते। मीटिंग कॉल टू ऑर्डर। इनर वेल प्रेयर बाय सेक्रेटरी पूनम बोबड़े। प्लीज रेज योर लेफ्ट हैंड फॉर इनर वेल प्रेयर। इंस्टिल इन अस ओ लॉर्ड द ट्रू मीनिंग ऑफ फ्रेंडशिप। लेट अस Never let us forget that we are all the children. Now withstanding the difference in our culture and creeds, endow us with a desire to serve our fellow men, remembering that we too often need help whenever or wherever the need for service arises. Help us to be ready to serve, endowing to make our badge of inner will worthwhile, ensuring that we have not lived in vain. Thank you. थैंक यू पूनम। सर्वांना माझा नमस्कार। आज आजच्या प्रोग्रामच्या मुख्य ज्या आपल्याला माहिती देणार आहेत, लेक्चर देणार आहेत आणि वेबिनार घेणार आहेत, त्या प्रसिद्ध डोंबिवलीच्या सुप्रसिद्ध नेत्ररोग तज्ज्ञ डॉक्टर अनघा हेरूर यांचं मी इनरव्हील क्लब ऑफ डोंबिवली ईस्टची प्रेसिडेंट या नात्याने सहर्ष स्वागत करते आणि त्यांचं सुरुवातीलाच त्यांचा आभारही मानते की त्यांनी मागच्या रविवारी आपल्याला हे लेक्चर दिलेलं होतं आणि पुन्हा विद्यार्थ्यांच्या आणि पालकांच्या आग्रहास्तव आपण हे रिपीट आज ठेवलेलं आहे आणि तरी त्यांनी वेळात वेळ काढून आपल्याला पुन्हा ही संधी सगळ्यांसाठी उपलब्ध करून दिलेली आहे। अनघा मॅडम, आपले खूप खूप मनपूर्वक धन्यवाद। आम्ही तुम्हाला ऐकण्यासाठी खूप उत्सुक आहोत। इथे जमलेले सर्व पॅरेंट्स, सर्व विद्यार्थी, सर्व माझे इनरव्हील क्वीन्स मेंबर्स सगळ्यांचे मी मनपूर्वक स्वागत करते आणि अनघा मॅडमचं थोडक्यात ओळख आज जे नवीन जॉईन झालेले आहेत त्यांच्यासाठी आपण ओळख पुन्हा मी आपच्या प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर डॉक्टर अनुसया मॅडम यांना विनंती करते की त्यांनी अनघा मॅडमची ओळख करून द्यावी। इंट्रोडक्शन ऑफ डॉक्टर अनघा हेरूर मॅम। अनुसया मॅडम, थँक्यू। थँक्यू प्रेसिडेंट रोहिणी। गुड मॉर्निंग एव्हरीबडी। I am very happy to introduce today's speaker, who is an embodiment of simplicity, ever smiling, soft spoken, easily approachable, and highly eminent ophthalmologist, that is eye specialist of Dombivli fame, Dr. Anagha Herur. Dr. Anagha Herur is MS, DOMS, FCPS, and DNB. And her academic career is highly exemplary. She has done MBBS from LT Medical College, Sion, Mumbai with first rank and awarded gold and silver medals, and DOMS from Sion Hospital, Mumbai with gold medal, and MS, FCPS, DNSP, DNB from Sion Hospital with topper in all the exams. Presently, she is the medical director of prestigious Anil Eye Hospital, Dombivli, which is ISO and NABH certified. She is the chairman of Gopal Krishna Charitable Trust and member of various scientific committees. She gave international presentation and performed live surgeries at various conferences. She won many prestigious awards. To mention a few, Bishakwarya Award for the best doctor of the year 2012. She is best doctor not only in 2012, she is always the best doctor. And IIRSI gold medal at the hands of Vice President of India, Sri Venkaiah Naidu. Give her a big hand of applause. And other awards, Dombivli Bhushan Puraskar, Business Leader Award, and many more.
Through charitable trust, she conducts eye camps in rural areas, school vision screening, and awareness lectures on glaucoma and other topics. She is married to Dr. Anil Herur. He is a highly eminent and well-known cancer surgeon of Dombivli, and he has got his own Anil Cancer Hospital in Dombivli. And she is blessed with two children, Aniruddha and Makaranda, both are doctors. And her hobbies, she regularly writes poetry. She is a good Hindustani classical music singer and classical dancer. With this brief introduction, I request Dr. Anaga Herur to proceed with her lecture on eye care. Thank you. Thank you, everybody. Thank you, Anusha, madam. I would request to Dr. Anaga, madam, to start their presentation. And please guide us, madam. We are waiting for you. Thank you so much, ma'am. And thank you so much, Dr. Anusha Gopal, madam, for the kind introduction. I'm just starting the presentation. Is it visible? Is the slide visible? Yes. And is my voice audible clearly? Yes, ma'am. Clearly audible. Thank you so much. Thank you so much for InnerWheel for arranging this webinar and helping us increase awareness among children, parents, teachers in Dombivli and around areas, because this is a very important topic. I'll be speaking to you all on this topic today, that is eye care in children, especially because of the increase in the exposure to digital devices due to online classes and what are the effects that it can have on vision. So, हम सबको पता है कि हमारी जो आंखें हैं उसी से हम पूरा जग देखते हैं और हमारी आंखों का वो प्रोटेक्ट करना और उनकी देखभाल करना हम सब के लिए बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है. अभी आज हम बच्चों के बारे में जब बात कर रहे हैं, लेट अस सी कि हम बच्चों को टेस्टिंग कभी कभी किया जाता है. अभी आप खुद सोचिए कि आपके बच्चों का टेस्टिंग आपने लास्ट कब किया है. बहुत लोगों को ये याद भी नहीं होगा कि उन्होंने कभी टेस्ट किया है. क्या आप लोगों को पता है कि बच्चों का टेस्टिंग फर्स्ट कब किया जाना चाहिए? एक्चुअली स्पीकिंग एट 6 months ऑफ एज, मतलब 6 महीने के उम्र में उनका फर्स्ट टेस्टिंग करना जरूरी है, भले उनको कोई प्रॉब्लम हो या ना हो. सेकेंड इम्पॉर्टेंट टेस्ट होता है 3 years ऑफ एज में, मतलब जो प्री स्कूल एज ग्रुप है, जस्ट बिफोर गेटिंग देम एडमिटेड इन टू प्री स्कूल. और थर्ड एग्जाम होता है 5th ईयर में. लेकिन यू विल ऑल बी वेरी सरप्राइज टू नो कि 76% बच्चों ने 5th ईयर ऑफ एज तक एक बार भी कभी चेकिंग किया नहीं होगा, क्योंकि उनको कभी जरूरत महसूस नहीं हुई. लेकिन ये जरूरी है कि उनका चेकअप होना चाहिए, भले वो कोई कंप्लेंट कर रहे हैं या नहीं, भले उनको बाहर से कोई तकलीफ एहसास हो नहीं रहा है. इसका कारण ये है कि 80% जो हम पढ़ते हैं बच्चे, भले वो ब्लैक बोर्ड से हो जैसे फिजिकल क्लासेस में हुआ करता था या अब ऑनलाइन एजुकेशन हो, 80% आपका जो कुछ विजुअल एग्जामिनेशन है या स्कूल का पढ़ाई है वो सब विजुअल है. और अगर आपकी विजन क्लियर नहीं है तो इट कैन सीवियरली अफेक्ट योर डेवलपमेंट, मतलब उनका जो डेवलपमेंट है वो बहुत सीवियरली अफेक्ट हो सकता है. आप लोगों को शायद सुन के हैरानी होगी कि हर 4 बच्चों में एक बच्चा है, हो सकता है जिसको विजन का प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन उनको पता ही नहीं कि उनको एक्चुअली विजन का प्रॉब्लम है, क्योंकि उनको बाहर से उसका एहसास नहीं होता है. ये डिटेक्ट करना बहुत मुश्किल होता है. सिम्टम्स बच्चे बोलते नहीं है, क्योंकि अगर उनको दिख नहीं रहा है तो सिंपल चीज वो क्या कर जाते हैं कि अगर टीवी नहीं दिख रही है तो नजदीक जाके देखते हैं, या ब्लैक बोर्ड दिख नहीं रही थी तो नजदीक जाके देख लेते हैं. लेकिन उनको समझता नहीं है कि उनको कंप्लेंट है, उनको कंप्लेंट करना चाहिए पेरेंट्स को, टीचर्स को, और उसका हम लोग जांच करके प्रॉपर चश्मे का इलाज कर सकते हैं. अभी बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चों को कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाता है, अटेंशन स्पैन कम हो जाता है, या कुछ जब पढ़ाई करते हैं तो बहुत क्लोज वो पुस्तक पकड़ते हैं,
या कोई हेड टिल्ट करके देखता है, या उनको रीडिंग या राइटिंग पसंद नहीं है, फ्रस्ट्रेशन होती है, उनको अच्छा नहीं लगता है, हाइपर एक्टिविटी हो जाती है, कुछ बच्चों को हेडेक हो जाता है, आंखों के उधर स्ट्रेन होता है, इचिंग करने लगते हैं, ये सब निशानी है कि शायद बच्चों को आंख में प्रॉब्लम हो और शायद उनको चेकिंग कर लें तो शायद कुछ अनडिटेक्टेड विजन प्रॉब्लम डायग्नोज हो जाए। अभी कोविड जो अभी 1.5 साल से हमको सता रहा है उसके वजह से आंखों पे बच्चों को क्या प्रॉब्लम हो गया वो जरा देखते हैं। इस कोविड में हम लोग ने सब बहुत सोशल डिस्टेंसिंग पाला है, मास्क पहने हैं, बच्चों में विशेष तरह से उनका स्कूल बंद हो गया है, बाहर खेलना बंद हो गया है, और सडनली ये सब सडनली हो जाने की वजह से उनको लॉकडाउन, क्वारंटाइन, ये सब बहुत सडनली उनको फेस करना पड़ रहा है। जब हम लोग ने एजुकेशन वापस शुरू किया तो एक नई तरह से लर्निंग चालू हो गई और वो ऑनलाइन एजुकेशन था। ये बच्चों के लिए, पेरेंट्स के लिए, टीचर्स के लिए, सब लोगों के लिए नया लर्निंग सिस्टम था जिस वजह से उनको अडेप्ट करना पड़ा। अभी इसका परिणाम आंखों पे क्या हो गया है वो जरा देखते हैं। ये बहुत महीनों के बाद आज हम एज ऑप्थल्मोलॉजिस्ट जब देखते हैं कि हमारे यहाँ पेशेंट्स आते हैं, बच्चे आते हैं पेशेंट्स करके, देर इज अ सर्ज ऑफ आई प्रॉब्लम्स, मतलब आंखों के प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। देखते हैं क्या क्या प्रॉब्लम्स बढ़ गए। सबसे पहली बात यह है कि जो बच्चों का चश्मा रहता है जिसको माइनस नंबर मोस्ट कॉमनली है तो उसको कहते हैं मायोपिया। ये जो माइनस नंबर है वो बढ़ रहा है, प्रोग्रेशन ऑफ मायोपिया। ये एक आर्टिकल है जिसमें लिखा गया है कि प्रोग्रेशन ऑफ मायोपिया इन स्कूल एज चिल्ड्रन आफ्टर COVID-19 होम कन्फाइनमेंट, मतलब COVID-19 की वजह से प्रोग्रेशन ऑफ मायोपिया हो गया है और उसका कारण हम आप भी आगे देखते हैं। और जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, देखिए लेफ्ट आई में, लेफ्ट साइड में जो है वो माइल्ड मायोपिया, मतलब ऑलमोस्ट नॉर्मल से जब चालू करते हैं तो विजन विदाउट ग्लासेस क्लियर हो जाता है। जैसे मायोपिया बढ़ता है, ये मॉडरेट है और ये हाई है, जैसे मायोपिया बढ़ता है आप अगर चश्मा नहीं पहनते हो तो आपका विजन बहुत हेजी हो जाता है। और ये दोनों आंखों में सेम ही होगा ये जरूरी नहीं, एक आंख में मायोपिया ज्यादा बढ़ सकता है, एक आंख में कम बढ़ सकता है। और ये प्रोग्रेशन ऑफ जो मायोपिया हो रहा है ये बच्चों में खासकर हो रहा है कोविड की वजह से और ऑनलाइन क्लासेस और जो मोबाइल टीवी कंप्यूटर का एक्सपोजर हो गया उसकी वजह से जो और बढ़ गया है, वो देखते हैं क्यों हो रहा है और कैसे हम उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं। हम इवन बिफोर कोविड, ओके, मायोपिया हैज ऑलवेज बीन अ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर, एक्चुअली उसको पब्लिक हेल्थ क्राइसिस कहा गया है। और आपने अगर स्टैटिस्टिक्स देखा तो 2010 में पूरे वर्ल्ड का पॉपुलेशन में से अराउंड 28% को मायोपिया, मतलब चश्मे का नंबर है, लेकिन ऐसे प्रेडिक्ट किया गया था कि बाय 2050 नियरली 50% वर्ल्ड का पॉपुलेशन को मायोपिया, मतलब माइनस नंबर का चश्मा लग सकता है। मतलब दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम जो सब लोगों को इंपॉर्टेंट है मालूम होना। आप सब लोगों को आइदर चश्मा खुद होगा या आपके घर में किसी ना किसी को तो माइनस नंबर हो सकता है, आपके बच्चों में, ग्रैंड चिल्ड्रन में, नीस है, नेव्यू है, भाई बहन है, ये सब लोगों को जानना जरूरी है कि आपकी आंख में आप कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अभी कोविड में मेन क्या प्रॉब्लम हो गया कि हम लोगों को सब इंक्रीज हो गया स्क्रीन टाइम, मतलब बच्चों को खासकर ऑनलाइन क्लासेस की वजह से एक्सपोजर हो गया लैपटॉप्स, कंप्यूटर्स और मोबाइल का, और प्रोलॉन्ग्ड नियर वर्क भी हो गया। मतलब क्या, अगर हम टीवी, कंप्यूटर, मोबाइल नहीं देख रहे हैं तो हम कुछ पढ़ाई कर रहे हैं, हम कुछ पढ़ रहे हैं, इधर कॉमिक्स पढ़ रहे हैं, बुक्स पढ़ रहे हैं, स्टोरी बुक्स पढ़ रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, आउटडोर एक्टिविटीज बहुत रिड्यूस हो गए, बहुत रिस्ट्रिक्ट हो गए। सिंपली स्पीकिंग बाहर जो खेलते हैं बच्चे, स्पेशली इवन स्कूल टाइम में जो पीटी क्लास हुआ करता था या बच्चे बाहर खेलते हैं जैसे आउटडोर एक्टिविटीज हो गए, ये सब बहुत इम्पॉर्टेंट है अपने फिजिकल डेवलपमेंट के लिए और हमारी आंखों के लिए भी। बिकॉज ऐसे स्पेशल रिसर्च है जिसमें देखा गया है कि ज्यादा प्रोलॉन्ग नियर वर्क जब कंटिन्यूस बेसिस पे होता है दिन भर विदाउट एनी ब्रेक या विदाउट एनी आउटडोर एक्टिविटीज तो मायोपिया प्रोग्रेस हो जाता है, ऐसे रिसर्च में एक्चुअली फाइंड आउट किया गया है और प्रूव किया गया है। और इसलिए हमें बच्चों को कुछ ना कुछ प्रकार का फिजिकल एक्टिविटी करना जरूरी है, कंटिन्यूस नियर वर्क है वो उसमें ब्रेक लाना जरूरी है।
मतलब अगर आपका 1 या 1.5 घंटे का क्लास है या कुछ भी ऑनलाइन वर्क है, उसके बाद थोड़ा ब्रेक लेना 5-10 मिनट्स का। उस ब्रेक में वापस कोई मोबाइल, वापस कोई नेटफ्लिक्स वो नहीं देखना है, आपको लंबा देखना है। मतलब आप इधर विंडो के बाहर देखिए, कुछ खेलिए, कुछ बातें कीजिए या कुछ भी। अभी आउटडोर एक्टिविटीज तो अभी रिस्ट्रिक्टेड है, लेकिन कुछ और करके फिर यू कैन गो बैक टू योर वर्क। अभी अदर देन ब्लरिंग ऑफ विजन, अदर देन हेजीनेस इन विजन, बच्चों में और भी कोई कंप्लेंट्स हो सकते हैं, जैसे इचिंग ऑफ आईज है या रेडनेस रिकरेंट हो जाता है, कुछ एलर्जीज भी हो जाती हैं बच्चों को, यूजली सीजनल एलर्जीज होती है। अभी बच्चों को इवन एट स्मॉल एज ऑल्सो नाउडेज ऐसा देखा जाता है कि माएं जब उनको खाना खिलाती हैं तो उन्हें फटाफट खाना खिलाने के लिए कुछ वीडियो दिखा देते हैं या कुछ गाना दिखा देते हैं, तो बच्चों को भी उसका एडिक्शन हो रहा है। बड़ों को तो था ही, व्हाट्सएप का एडिक्शन है, मोबाइल का एडिक्शन है, नेटफ्लिक्स का एडिक्शन है, लेकिन बच्चों को भी हो रहा है। तो बच्चे बिना उसे देखे खाते भी नहीं है, तो ये करना बहुत गलत है। एक्चुअली अमेरिकन पीडियाट्रिक एसोसिएशन की तरफ से एक ऐसे बैन किया गया है कि लेस देन 2-2.5 ईयर्स ऑफ एज में बच्चों को मोबाइल या कोई भी डिजिटल डिवाइसेस दिखाना ही नहीं है। उनसे बातें करिए, उनसे उनको स्टोरी सुनाइए, गाने सुनाइए आप खुद, और उनको वैसे उनका डेवलपमेंट और मदर एंड चाइल्ड का भी डेवलपमेंट अच्छा हो सकता है। COVID-19 कॉन्सिक्वेंसेज ऑन हेल्थ, ये जो आर्टिकल है उसमें देखा गया कि यूज ऑफ पर्सनल कंप्यूटर्स, स्मार्टफोन्स, टैबलेट्स वगैरह हैज इंक्रीज्ड बाय 300%। मतलब इतना सडनली बढ़ गया है, और दिस इज ऑल बिकॉज ऑफ कोविड। तो उसकी वजह से एक तो हम लोग ने देखा कि मायोपिया प्रोग्रेशन होता है, और दूसरा ये है कि ड्राई आई डिजीज बढ़ गया है, मतलब आंखों में सूखापन का प्रॉब्लम। अभी ये आंखों का सूखापन क्या होता है, स्पेशली जो अभी लॉकडाउन या कोरोना की वजह से हो गया है, क्वारंटाइन की वजह से हो गया है, उसको एक नया नाम भी दिया गया है जिसे कहते हैं क्वारंटीन ड्राई आई। अभी ये क्यों हो गया है, बिकॉज अभी COVID-19 में सब लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, बच्चे ऑनलाइन क्लासेस कर रहे हैं, कॉलेजेस के लेक्चर सब ऑनलाइन हो रहे हैं, डांस क्लासेस ऑनलाइन है, गाने की क्लासेस ऑनलाइन है, ड्रॉइंग क्लासेस, यू नेम इट। सो वी आर स्पेंडिंग टू मच टाइम इन फ्रंट ऑफ कंप्यूटर्स। बच्चों में क्या, एडल्ट्स में भी बहुत बार ऐसे होते हैं कि बाहर का लाइटिंग अपना जो रूम का है वो पुअर लाइटिंग होता है, द रूम इज नॉट लिट प्रॉपरली। रात रात तक बच्चे एडल्ट्स टीवी देखते हैं, कंप्यूटर देखते हैं, मोबाइल देखते हैं, इस वजह से आंखों पे ज्यादा परिणाम हो जाता है, और उसका स्लीप पे भी फर्क पड़ जाता है। अपनी स्लीप इरेगुलर हो जाती है, इनएडिक्वेट, मतलब कम सोते हैं लोग, और जब चाहे सोते हैं, जब चाहे काम करते हैं, तो आपका स्लीप का रिदम बिगड़ जाता है। डिजिटल आई स्ट्रेन नाम की चीज है, मतलब भले वो टैबलेट्स हो, भले कंप्यूटर्स हो, टीवी हो, लैपटॉप हो, मोबाइल हो, सब आपकी आंखों पे परिणाम होता है। और ये देखते हैं क्यों, इसका कारण है कि ऑल दीज इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में से एक हाई एनर्जी विजिबल शॉर्ट वेवलेंथ ब्लू एंड वायलेट लाइट एमिट होता है, और ये जो ब्लू एंड वायलेट लाइट एमिट होता है वो अपनी आंखों के लिए हानिकारक है, हार्मफुल है। अभी ये आप रेड बॉक्स में जो लिखा है वो देखिए, जो 460 ± 10 nanometers का जो वेवलेंथ है, that is caused by the LCD displays, mobile displays, LED lights, और उसका हमारी आंखों पे, हमारे स्लीप पे परिणाम होता है। Now, I'll just tell you a very interesting thing. क्या आप लोगों ने कभी सोचा है कि आप लोगों को रात को ही, हम सब लोगों को रात को क्यों नींद आती है, दिन में क्यों नहीं आती है? उसका कारण यह है कि हमारे शरीर में एक हार्मोन है जिसका नाम है मेलाटोनिन। अभी ये जब मेलाटोनिन सिक्रीट होता है तो हमें नींद आने लगती है। ये मेलाटोनिन कब ज्यादा सिक्रीट होता है, जब बाहर का लाइट कम हो जाता है। सो रात को जब सब लाइट कम हो जाता है, एब्सेंस ऑफ लाइट से मेलाटोनिन सिक्रीशन स्टिम्युलेट होता है, ब्रेन ये पहचान लेता है कि अब रात हो गई है, और देन वी स्टार्ट फीलिंग स्लीपी। दिन में बिकॉज देर इज लाइट, मेलाटोनिन सिक्रीशन नहीं होता है, एंड देन वी स्टार्ट फीलिंग फ्रेश एंड अवेक। अभी क्या हो रहा है कि जब डिजिटल मीडिया का एक्सपोजर होता है, जैसे ब्लू लाइट हो रहा है फ्रॉम द कंप्यूटर या मोबाइल, ये ब्लू लाइट की वजह से मेलाटोनिन सिक्रीशन नहीं होता है, ब्रेन को लग रहा है कि अभी भी दिन ही है, और इस वजह से हम लोग को इंसोम्निया, मतलब डिफिकल्टी हो जाता है फॉलिंग अस्लीप, और ये विशियस साइकिल हो जाता है।
मतलब आपको डिजिटल मीडिया देख रहे हैं, हम ब्रेन को समझ रहे हैं कि दिन है, सोना नहीं है तो नींद नहीं आती, नींद नहीं आती इसके लिए और टीवी देखते हैं और मोबाइल देखते हैं और ये प्रॉब्लम बढ़ते जाते हैं। ये सिर्फ एक सोच या सिर्फ एक विचार नहीं है, ये प्रूवन है और ये सब ऐसे आर्टिकल्स में भी मौजूद है जो आप इजीली आपके वेब कोई भी गूगल से चेक कर सकते हैं। डिजिटल आई स्ट्रेन अमंग किड्स हैज बीन अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम जो हम सब लोगों को इम्पोर्टेंट है समझना। अभी ये आर्टिकल में दिया गया है कि नॉट ओनली द चिल्ड्रेन बट पेरेंट्स, टीचर्स, आई केयर प्रोवाइडर्स, हम सब लोगों को ये हाईलाइट करना जरूरी है कि बच्चों की आंखों पे ये परिणाम हो रहा है डिजिटल आई स्ट्रेन की वजह से। ये एक और आर्टिकल है, विजुअल इम्प्लीकेशंस ऑफ डिजिटल डिवाइस यूजेज इन स्कूल चिल्ड्रेन। सो ये सब फैक्टर्स इवेल्युएट किया गया है, पैटर्न्स ऑफ इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का यूसेज फाइंड आउट किया गया है और ये फाइंड आउट किया गया है कि कोई भी अगर दिन में 2 घंटे के ऊपर अगर किसी डिजिटल डिवाइस को एक्सपोज्ड है, जैसे सब मिला के टीवी, कंप्यूटर, मोबाइल वगैरह, तो यू आर एट रिस्क ऑफ डिजिटल आई स्ट्रेन। तो देखते हैं क्या सिम्टम्स हो सकते हैं ऐसे बच्चों को। उनको बेसिकली डबल विजन हो सकता है, ब्लर्ड विजन हो सकता है, डिक्रीज टॉलरेंस टू लाइट, मतलब लाइट सहन नहीं होती है, थोड़ा सा मायोपिया जैसे बढ़ गया, टेम्पररी नियर साइटेडनेस है क्योंकि हम कंटिन्यूसली स्क्रीन को देख रहे हैं, ड्राइनेस बढ़ जाता है। अभी ड्राइनेस में क्या सिम्टम्स होते हैं, आंखों में चुभन, आंखों में जलन, बर्निंग सेंसेशन, प्रिकिंग सेंसेशन, कुछ कचरा गया ऐसे लगता है, आंखों के साइड में दर्द होना, इचिंग होना, हेडेक होना, रेडनेस होना बार बार, और ऐसे बार बार जब हो जाता है तो इसका मतलब है कि ये बेसिकली आंखों में सीरियस प्रॉब्लम हो सकती है। इनफैक्ट कंप्यूटर यूज जो बहुत लंबे समय से करते हैं उनको नेक एक और बैक एक भी हो सकता है, और आजकल बिकॉज ऑफ द मास्क दैट वी आर यूजिंग ये प्रॉब्लम और भी दुगना हो गया है। आप सब लोगों को एक्सपीरियंस हुआ होगा कि जब आप मास्क पहनते हो और अगर चश्मा पहन रहे हो तो चश्मा फॉग हो जाता है। आंखों का जो प्रॉब्लम है ये कोविड में और ज्यादा बढ़ गया क्योंकि मास्क अगर फिट बराबर नहीं हो रहा है तो आपका जो ब्रेथ है, आपकी जो सांस है, जो एक्सहेल करते हैं, तो वो मास्क के ऊपर से आके आंखों पे आ जाता है और उसकी वजह से आंखें ड्राई हो जाती है। इसका इजी एक सोल्यूशन है, एक तो आप वेल फिटिंग मास्क यूज करें जो इधर वेल फिट हो जाए, या इधर टेप लगा दें, या फिर आप लुब्रिकेटिंग ड्रॉप्स यूज करें। बेस्ट ये है कि आप ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट को दिखाएं, ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट आपकी आंखों के जांच करेंगे, आपकी आंखों का स्टेटस देखेंगे, ड्राइनेस क्या है, नंबर क्या है, और इसका इलाज आपको जरूर बताएंगे। तो अभी आप लोगों को देखना है कि आपको करना क्या है। बच्चे, पेरेंट्स, टीचर्स, बहुत ध्यान से सुनिए, आज हम ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज बात कर रहे हैं। सब लोगों को ये जान लेना जरूरी है कि यू शुड हैव अ थरो आई चेकअप डन। अभी ये थरो आई चेकअप का मतलब क्या है? हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम नंबर का चेकिंग करते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ नंबर का चेकिंग नहीं होता है, इसके आंखों का पूरा डिटेल अंदर तक होता है। जैसे आंखों का कॉर्निया हो गया, लेंस हो गया, रेटिना हो गया, आई प्रेशर हो गया, ये सब चेक करना जरूरी है। और रिमेम्बर, बच्चों में और बड़ों में जब हम चश्मे का नंबर चेक करते हैं, दोनों में बहुत ज्यादा फर्क है। बड़े जब हम बताते हैं कि कैसे पढ़ना चाहिए तो वो फटाफट फटाफट पढ़ते जाते हैं, बच्चे पढ़ नहीं पाते, वो समझ नहीं पाते, डिफरेंस बिटवीन टू ग्लासेस समझ नहीं पाते, इसलिए हमें खुद से मैन्युअली रीचेक करना पड़ता है। बहुत बार देखा गया है कि बच्चों में स्क्विंट होता है, स्क्विंट होने की वजह से एक आंख सीधी होती है, एक आंख टेढ़ी होती है, इधर अंदर की तरफ से मुड़ गई या बाहर की तरफ से मुड़ गई। अब जब कभी स्क्विंट दिखाई देते हैं बच्चों में, उनको तुरंत ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट के पास ले जाना है, तुरंत आंखों का चेकिंग करना है। बहुत बार जो स्क्विंटिंग आए है उसकी विजन कमजोर हो सकती है, तो अगर विजन कमजोर है तो इमीडिएटली उसका डिटेक्शन, ट्रीटमेंट करना बहुत जरूरी है। बहुत बार स्क्विंट ना होते हुए भी एक आंख में नंबर कम या ज्यादा हो जाता है, मतलब दोनों आंखें इक्वल नहीं होती है। समझो एक आंख 0 नंबर है, बहुत अच्छा दिख रहा है, दूसरे आंख में नंबर है प्लस हो या माइनस हो, तो उस आंख को अगर हम चश्मा नहीं लगाते, उसका ट्रीटमेंट नहीं करते, तो उस आंख की विजन हमेशा के लिए, मतलब पूरी जिंदगी के लिए वो कमजोर हो जाती है। और उसको ट्रीट करने का एक ही तरीका है, और वो ये है कि हम स्पेशल ऑक्लूजन ट्रीटमेंट करें, उनको चश्मे का नंबर देके, और ये
तभी पॉसिबल होता है जब वो 8 ईयर्स के पहले डिटेक्ट होता है और 8 ईयर्स के पहले उसका ट्रीटमेंट कंप्लीट होता है। समझो किसी को लगता है नहीं नहीं, बहुत बार लोग इधर उधर पूछ लेते हैं, बाजू वालों को, नेबर्स को, फ्रेंड्स को, कोई कोई कह देते हैं नहीं नहीं इतना जल्दी नहीं, कोई जरूरत नहीं, आप बड़े हो जाए तभी देख लेना। लेकिन ध्यान रखिए फ्रेंड्स, ऐसा है कि बिलो 8 ईयर्स ही उसका ट्रीटमेंट होता है, उसके बाद अब जो चाहे कुछ भी करे उसके विजन इम्प्रूव नहीं होता है, वो पूरे जिंदगी भर उसका विजन कमजोर हो जाता है। तो रिमेम्बर दैट यू शुड नीड चेक देयर आईज वेरी वेरी अर्ली, लेस देन 8 ईयर्स ऑफ एज। तो ड्राई आईज के बारे में जब हम बात कर रहे थे, हमने देखा कि बहुत सारे सिम्टम्स है जैसे स्टिंगिंग, बर्निंग, रेडनेस, इरिटेशन। इसका स्पेशल चेकिंग भी होता है, जो आंखों के जो हम नंबर का चेकिंग, इंटरनल चेकिंग करते हैं, तो ड्राइनेस के लिए हम आंखों का जो लेयर ऑफ टीयर्स है उसका स्टेबिलिटी देखते हैं। और हमारे जो माइबोमियन ग्लैंड्स है आंखों में, हमारे जो अपर लिड और लोअर लिड है ना, उसमें ऐसे माइबोमियन ग्लैंड्स होते हैं। तो ये जो व्हाइट लाइन्स दिख रहे हैं वो ग्लैंड्स हैं। बहुत बार लोगों में ये ग्रे एरियाज हो जाते हैं, जैसे वो ग्लैंड लॉस हो जाता है। और ड्राइनेस ऑफ आईज इज अ क्रॉनिक प्रोग्रेसिव डिसऑर्डर, मतलब विद टाइम ये ग्रे एरिया बढ़ते जाता है। उसका मतलब क्या, आपका ग्लैंड्स लॉस हो रहा है कंटिन्यूअस, और जैसे वो ग्लैंड लॉस होते जाता है आपकी आंखों में फॉरेन बॉडी सेंसेशन, ड्राइनेस बढ़ते जाता है। तो आपको ये भी जरूरी है देखना कि यू शुड हेल्प टू डिटेक्ट इट इन टाइम, मतलब आपकी आंखों का जब जांच जल्दी हो जाता है अर्ली स्टेज में तो ज्यादा अच्छा है, लेट स्टेज में वो वापस रिकवरी उतनी अच्छी नहीं होती है, आपको ड्राइनेस का प्रॉब्लम ज्यादा बढ़ते जाता है। अभी जरा देखते हैं कोई टिप्स कैसे आप आपकी आंखें प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ये जो फोटो आप मैंने आपको दिखाया, बहुत लोगों को मैंने देखा ऐसे करते हुए कि बहुत नजदीक जाके कंप्यूटर स्क्रीन, स्पेशली बच्चे, क्योंकि उनको पता नहीं रहता कि एग्जैक्टली कितना डिस्टेंस हम रख सकते हैं, कितना डिस्टेंस रखना जरूरी है। जब आप कंप्यूटर पे बैठते हो तो याद रखना आपका पोस्चर बहुत जरूरी है। ये जो ग्रीन टिक मार्क है, ये पोस्चर सबसे सही है। देखिए सिटिंग अपराइट, बच्चे बहुत अलग अलग तरीके से पोस्चर अपना लेते हैं, जैसे ये हो गया कि पूरा पीछे चले गए क्योंकि उनको बैकरेस्ट चाहिए, या बहुत उनकी जो सीट है कंप्यूटर से बहुत नीचे है, छोटे छोटे बच्चे हैं उनको कंप्यूटर पे बिठा दिया जाता है, उनका सीट बराबर नहीं है, कभी कभी बच्चे बहुत नजदीक आ जाते हैं, तो ये सब रॉन्ग पोस्चर्स है। बहुत बार बच्चे क्या, एडल्ट भी ऐसे पोस्चर्स अडॉप्ट कर लेते हैं, जैसे सो के पढ़ना, सो के टीवी देखना, सो के मोबाइल देखना। अगर आप पेट पे सो रहे हो, पीठ पे सो रहे हो, या पिल्लो लेके सो रहे हो, याद रखना ऑल दीज पोस्चर्स नीड टू बी अवॉइडेड कम्प्लीटली, इट इज नॉट गुड फॉर योर आईज। नाउ व्हाट इज द परफेक्ट कंप्यूटर पोस्चर, तो देखते हैं ऊपर से लेके नीचे तक आपका पोस्चर आइडियली कैसे होना चाहिए फॉर चिल्ड्रेन, फॉर एडल्ट, एवरीवन। तो आपकी आंखों का जो लेवल है, योर आई लेवल शुड बी एट द टॉप लेवल ऑफ द कंप्यूटर एंड द डिस्टेंस शुड बी 18 to 24 inches, मतलब अप टू 1.5 to 2 feet। योर शोल्डर्स शुड बी रिलैक्स्ड। आपका जो नेक है वो नाइदर इट शुड बी बेंट फॉरवर्ड नॉर इट शुड बी बेंट बिहाइंड, मतलब स्ट्रेट होना चाहिए। आपको बैक जो है, आपका बैक, अपर बैक एज वेल एज लोअर बैक प्रॉपर सपोर्ट होना चाहिए, नहीं तो ओवर टाइम आपको बैक प्रॉब्लम्स, नेक प्रॉब्लम्स हो सकता है। आपके जो आर्म्स है उनको अच्छा सपोर्ट होना चाहिए, जैसे इधर आर्म रेस्ट है वैसे आपका जो रिस्ट है उसको भी वो टेबल पे अच्छा सपोर्ट होना चाहिए, क्योंकि हम जैसे टाइप करते जाते हैं ये रिस्ट पे परिणाम होता है, तो बहुत बार रिस्ट पे रिस्ट पेन और ऑर्थोपेडिक प्रॉब्लम शुरुआत हो जाती है। आपके जो थाइज है वो परफेक्टली 90 degrees हॉरिजॉन्टल होना चाहिए, नीज बेंट होने चाहिए 90 degrees पे, फ्री आपका जो पैर है, द फीट शुड बी फ्लैट ऑन द फ्लोर, सो यू शुड हैव अ फुट रेस्ट आइडियली। कभी कभी बच्चे जिनका हाइट कम है कुछ कुर्सी पे बैठ जाते हैं और देयर फीट आर डैंगलिंग इन द एयर, वैसे नहीं होना चाहिए, यू कीप अ स्टूल सो दैट यू रेस्ट योर फीट ऑन अ स्टूल। ओके, सो दीज आर द वेरियस वेज हाउ यू कैन हैव अ प्रॉपर कंप्यूटर पोस्चर। जब आप कंप्यूटर पे हो, बहुत अच्छा कुछ चल रहा है, आप बहुत एंग्रोस्ड हो, या कोई नेटफ्लिक्स देख रहे हो या मोबाइल देख रहे हो, बहुत बार ऐसे हो जाते हैं तो लोग ऐसे घूर घूर के देखने लगते हैं, दैट मींस यू स्टेयर एट द स्क्रीन। व्हेन यू आर स्टेयरिंग एट द स्क्रीन, रिमेंबर व्हाट हैपेंस, योर ब्लिंकिंग रेट रिड्यूसेस। जो नॉर्मल ब्लिंक रेट है दैट इज अराउंड 15 times a minute,
when you're working on electronic gadgets, क्या हो जाता है? आपका blinking कम हो जाता है, maybe 5 times a minute, because हम continuously stare करते हैं. तो ये blinking क्यों important है? ये blinking इसके लिए important है कि जब हम blink करते हैं completely, हमारी आंखों के सामने जो आंसू का layer है, वो आंखों पे बराबर spread हो जाता है, stable हो जाती है tear film. लेकिन आप blink नहीं करते हो, तो जो बाहर का हवा है, जैसे फैन है, एसी है, वो सब आपकी आंखों पे पड़ रहा है और ये जो सामने का लेयर है टीयर्स का, वो इवेपोरेट हो जाता है. वो इवेपोरेट होने की वजह से आपका आंख ड्राई हो जाता है. सो इनएडिक्वेट ब्लिंकिंग कैन कॉज ड्राइनेस एंड इरिटेशन. कुछ स्टेटिस्टिक्स है जो इम्पोर्टेंट है फॉर ऑल एडल्ट्स, स्पेशली चिल्ड्रन. दे हैव फाउंड दैट ऑलमोस्ट 55% लोग डिजिटल डिवाइसेस ऑलमोस्ट 5 hours के ऊपर दिन में यूज करते हैं. ऑलमोस्ट 57% पेशेंट्स को टेक्नोलॉजी एक्सेसिव यूज होने की वजह से आंखों पे प्रॉब्लम होता है. याद रखिए, ये स्टेटिस्टिक्स किधर से भी हो, भले वो वेस्टर्न वर्ल्ड से भी हो, नाउ इट इज ग्लोबल, बिकॉज हर जगह में प्रॉब्लम है बिकॉज ऑफ कोविड, हर जगह में प्रॉब्लम है बिकॉज ऑफ ऑनलाइन वर्क. बहुत कम लोग हैं जो बीच बीच में ब्रेक लेते हैं. कंटिन्यूअस वर्क होने की वजह से आंखों पे दुष्परिणाम बढ़ रहा है. कंप्यूटर लैपटॉप इज मोस्ट बॉदरसम टू विजन, बट फ्रॉम चिल्ड्रन पॉइंट ऑफ व्यू मोबाइल इज मोर अफेक्टिंग, बिकॉज उसमें नियर वर्क ज्यादा अफेक्टेड ज्यादा हो जाता है. सो रिमेंबर, जब आपका दिन भर काम हो तो बीच में रिलैक्स करना, रिफ्रेश करना, रिचार्ज करना. ओके, जब आप मोबाइल यूज कर रहे हो, तो बहुत लोग मुझे पूछते हैं, बहुत पेरेंट्स पूछते हैं कि मोबाइल का ब्राइटनेस कितना रखना अच्छा है आंखों के लिए. तो याद रखिए, आइदर यू कीप इट मॉडरेट और यू कीप इट एट ऑटो स्क्रीन ब्राइटनेस. बहुत ज्यादा ब्राइट नहीं रखना, आपको लगता है कि यह बहुत अच्छा दिखेगा, लेकिन उसके आपके आंखों के परिणाम हो रहा है. या आपकी बैटरी डिस्चार्ज हो रही है, तो बहुत लोग क्या करते हैं, ब्राइटनेस बहुत कम कर लेते हैं. बहुत कम ब्राइटनेस हो गया तो भी आंखों पर परिणाम होता है. दूसरा चीज, आपके मोबाइल में एक ऑप्शन है जो है, इधर मैंने हाईलाइट किया, ब्लू लाइट फिल्टर. ये जो ब्लू लाइट फिल्टर डिस्प्ले सेटिंग में होता है, वो आप यूज करिएगा, जिससे डिस्प्ले में कलर सबड्यू हो जाते हैं, कलर टोन चेंज होता है, इट इज लेस स्ट्रेनियस ऑन द आई. मोबाइल पे, स्क्रीन पे, लैपटॉप पे, कंप्यूटर पे आप स्क्रीन गार्ड लगा सकते हो. चश्मे में मिलते हैं आजकल, जिसपे आप 0 नंबर का भी हो जाए तो उसपे आप एंटी रिफ्लेक्टिव कोटिंग लगा सकते हो, जिससे जो ग्लेयर आता है स्क्रीन से वो कम हो जाता है. सो ग्लेयर आप कैसे कम कर सकते हो? व्हेन यू आर सिटिंग ऑन अ कंप्यूटर, सी दैट वो विंडो का कोई ग्लेयर आपके स्क्रीन पे ना आए, सो दैट योर विजन इज नॉट अफेक्टेड. कंट्रास्ट आप इंक्रीज कर सकते हो. जैसे फॉर एग्जांपल, आप कुछ वर्ड डॉक्यूमेंट कर रहे हो या कुछ प्रेजेंटेशन बना रहे हो, यूज ब्लैक लेटर्स ऑन व्हाइट बैकग्राउंड इंस्टेड ऑफ ऑपोजिट, बिकॉज दैट गिव्स यू अ बेटर कॉन्ट्रास्ट. जो आपके रूम में अगर एसी है, तो उसका डायरेक्टली आपके आंखों पे ड्राफ्ट नहीं आना चाहिए, बिकॉज दैट विल इंक्रीज द ड्राइनेस ऑन द आई. अभी मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक रूल है जो सब लोगों को फॉलो करना है, बच्चों को तो खास है ही, लेकिन बड़ों के लिए भी, टीचर्स, पेरेंट्स, सब लोगों के लिए. रिमेंबर दिस 20-20-20 रूल. मतलब क्या? आफ्टर एवरी 20 मिनट्स टेक अ 20-second ब्रेक एंड लुक एट अ डिस्टेंस ऑफ 20 feet. ये बहुत जरूरी है, क्योंकि देखा, ये ऐसा है कि जब हम कोई भी नियर वर्क करें, भले वो पढ़ाई भी हो, ओके, व्हेन यू आर कंटिन्यूअसली डूइंग नियर वर्क, आपके आंखों के अंदर स्पेशल मसल्स हैं और ये मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं. तो आफ्टर अ लॉन्ग पीरियड ये जो मसल्स है वो स्पैजम में चले जाते हैं, और जब स्पैजम में चले जाते हैं तो आंखों में थकावट, फटीग, टायर्डनेस बहुत बढ़ जाता है. ये आपको शुरुआत में शायद नहीं समझेगा, लेकिन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम ये थकान महसूस हो जाती है, जब तक इतना हो जाता है कि यू डोंट इवन वांट टू लुक एट द स्क्रीन. सो डोंट वेट टिल यू स्टार्ट गेटिंग दिस सिम्टम्स, प्लीज फॉलो द 20-20-20 रूल. देयर इज वन मोर थिंग यू कैन डू, दैट्स कॉल्ड एज पामिंग. बैठे बैठे आप कर सकते हो. मतलब ये जो आपके दोनों पाम्स है वो ऐसे रब करना एक साथ, सो जिससे आपके पाम्स में थोड़ा वार्मथ आ जाता है. आपकी आंखें बंद करना और दोनों पाम्स को एकदम हल्के से आपकी आंखों पे रखना, प्रेशर नहीं लगाना है. 30 seconds, हाफ अ मिनट तक रखना है, एंड देन यू कैन ओपन योर आइज एंड लुक अराउंड. उसकी वजह से काफी आपको राहत मिल जाती है, स्ट्रेन कम हो जाता है. ये रिपीट भी कर सकते हैं दिन में 3-4 बार. बहुत पेरेंट्स मुझे पूछते हैं हमेशा कि आप उनके बच्चों को वो क्या दे. बहुत माए ये भी बोलते हैं कि वो अपने बच्चों को कैरेट जूस देते हैं या कोई ऐसे टोमेटो जूस देते हैं. यस, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट
कि आपके बच्चों का आहार जो है वो अच्छा होना चाहिए, हेल्दी होना चाहिए. एक्चुअली दिस इज ऑल्सो एप्लीकेबल टू ऑल द एल्डर्स, ऑल द टीचर्स एंड पेरेंट्स ऑल्सो. सो क्या क्या जरूरी है आंखों के लिए? एक फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट है विटामिन ए. तो कोई भी कलर्ड फ्रूट्स या वेजिटेबल्स हो उसमें विटामिन ए होता है, जैसे टोमेटोज, पपायास, कैरेट्स, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स है. विटामिन ई इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. तो विटामिन ई कहाँ कहाँ से मिलता है आपको? वीट जर्म है या नट्स हैं, ऑयल्स हैं, उससे मिल जाता है. विटामिन सी इम्पॉर्टेंट है, हम सबको पता है कि ऑरेंजेस है, सिट्रस फ्रूट्स है, स्ट्रॉबेरीज, पेपर्स हैं. एंड आंखों का जो रेटिना है उसके लिए इम्पॉर्टेंट है लूटीन एंड जियाजैंथिन. तो ये मिलते हैं ग्रीन लीफ वेजिटेबल्स से, मैंगोज, पीज, ग्रेप्स. तो ऑल दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. आई नो बच्चे मन ही मन बोल रहे होंगे कि हमें तो फास्ट फूड चाहिए, हमें तो बर्गर चाहिए, वड़ा पाव चाहिए, हमें चटपटा चाहिए, कोलास चाहिए, आजकल डाइट कोलास मिलते हैं. लेकिन प्लीज ये याद रखिए कि आपका डाइट आपकी आंखों के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है. और मैं तो कहती हूँ आंखों के लिए ही नहीं, आपके पूरे बॉडी के लिए, न्यूट्रिशन के लिए बहुत जरूरी है. ओके, ये सब करके भी और आप क्या कर सकते हैं? स्पेशली जिनको ड्राइनेस है, यू कैन यूज अ ह्यूमिडिफायर इफ यू आर लिविंग इन अ प्लेस वेयर देयर इज लॉट ऑफ ड्राइनेस. स्पेशली समर्स में ये प्रॉब्लम बढ़ सकता है. ड्रिंक लॉट्स ऑफ वाटर, एटलीस्ट 1 to 2 liters ऑफ वाटर इन अ डे. एंड जैसे मैंने कहा, एसी और फैन का अपने फेस पे नहीं आए वो आप ध्यान रखिए. अभी व्हाट इज द बेनिफिट ऑफ अ गुड नाइट स्लीप? स्लीप इज समटाइम्स बहुत निग्लेक्ट किया हुआ चीज है सब लोगों के लिए. स्पेशली कोविड में क्या हो गया है, सब लोग घर पे ही रहते हैं मॉर्निंग नाइट. तो कब सोना है, कब उठना है, कब काम करना है, इसका कोई रिदम नहीं रहता है. देखिए जब आप रात को अच्छा नींद होता है, एटलीस्ट 7 to 8 hours होता है, सो दैट गिव्स यू गुड एनर्जी द नेक्स्ट डे. इट इम्प्रूव्स योर इम्यून सिस्टम. बच्चों के लिए खासकर बहुत ध्यान रखिए कि ये आपके मेमोरी के लिए इम्पॉर्टेंट है, कॉन्सेंट्रेशन के लिए इम्पॉर्टेंट है. आप अटेंटिवनेस आपका बढ़ जाता है. आपने अगर देर रात तक कोई मूवी देखी है या कोई फ्रेंड्स के साथ चैटिंग किया है तो दूसरे दिन आपकी जो अटेंटिवनेस है वो कम हो जाती है. तो आपका जो डिसीजन मेकिंग है बच्चों के लिए, क्या बड़ों के लिए भी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपका डिसीजन मेकिंग अच्छा हो. तो उसके लिए और आपका स्ट्रेस लेवल्स भी कम हो जाता है विथ अ गुड नाइट स्लीप. अभी थेरेप्यूटिक्स, इसमें हम ट्रीटमेंट क्या क्या करते हैं? पहले तो ड्राइनेस के लिए हम लुब्रिकेंट ड्रॉप्स देते हैं. बट ध्यान रखिए, ये आप ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट को आप दिखाइए, उसकी पूरी जांच होनी चाहिए, उसके बाद ही ये ड्रॉप्स हम प्रिस्क्राइब करते हैं. और आजकल ये नया ट्रीटमेंट है जिसको बोलते हैं IPL, इंटेंस पल्स लाइट थेरेपी. ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ऐसे मास्क का ट्रीटमेंट है और ऐसे लाइट फ्लैशेस देते हैं. ये बहुत सिंपल ट्रीटमेंट है लेकिन वेरी वेरी इफेक्टिव. दिस इज द लेटेस्ट हाईएस्ट टेक्नोलॉजी ट्रीटमेंट फॉर ड्राई आई. स्पेशली जो कंप्यूटर यूजर्स है, कंप्यूटर विजन सिंड्रोम से परेशान है, ड्राई आई से परेशान है, डिजिटल आई स्ट्रेन से परेशान है, उन सब के लिए ये बहुत बड़ी बून है जो उनको बहुत अच्छा फायदे हमको दिख रहे हैं. मोर देन एनीथिंग सब बच्चों को मैं ये कहना चाहती हूँ कि ऑलरेडी आपके आंखों पर ऑनलाइन क्लासेस की वजह से परिणाम हो रहा है. इसके बाद जब कोई आपको फ्री टाइम मिलता है, प्लीज स्पेंड इट in playing and doing some kind of physical activity. Remember that is also important for your eyes. वापस आप online video ही देखें या games खेलें तो आपकी आंखों पे ज्यादा परिणाम हो सकता है. अब ये खास parents और teachers के लिए, what are the signs कि आपके बच्चों में problem हो सकता है? Remember there will be 60-70% उनको कोई complaint ना हो. ये सब चीजें हर एक में हो ये जरूरी नहीं है, लेकिन कुछ pointers हो सकते हैं. जैसे कोई excessive squinting हो रहा है या कोई हेड टिल्ट करके देख रहा है या आंखें मसल रहा है, इचिंग कर रहा है या लाइंस बराबर पढ़ नहीं रहे बुक में या कंप्यूटर पे और आईज शेक हो रहे हैं या आईज इंटर्न या आउट टर्न हो रहे हैं. दूसरे साइंस है कि आपके बच्चों को हेडेक बहुत हो रहा है या रब बहुत कर रहे हैं आंखें. कोई ऐसे मतलब ही इज नॉट एबल टू रीड प्रॉपरली या बुक में से जब पढ़ रहे हैं तो लाइन में से वर्ड्स मिस कर रहे हैं या उल्टा सीधा पढ़ रहे हैं. तो ये सब उनको अच्छा नहीं लगता है पढ़ना, अटेंशन स्पैन कम हो गया है. तो आप सबको ये जानना जरूरी है कि उनकी आंखें जरूर चेक कर लीजिए. उनको शायद नंबर हो सकता है, शायद कोई और प्रॉब्लम हो सकता है, तो उनका आंख चेक कर लेना जरूरी है. और ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट के पास जब आप चेक करते हो तो सिर्फ चश्मे का नंबर नहीं, पूरे आंख की जांच होना जरूरी है. वो इम्पोर्टेंट है क्योंकि आंख के अंदर जो है वो भी जानना जरूरी है.
तो जाते जाते एक टू समराइज, सो वी नो ऑनलाइन क्लासेस सब जगह सब लोगों को है, आपकी आंखें बहुत जरूरी है, बहुत वैल्यूबल है उनकी आंखों का, आप ध्यान ऐसे रख सकते हैं, आपका रूम अच्छा लिट होना चाहिए, स्क्रीन डिस्टेंस ध्यान रखिए अराउंड 24 inches, प्लेंटी ऑफ वाटर, हेल्दी डाइट लेना, अगर आपको नंबर है तो प्लीज चश्मा पहनना। बहुत लोग एडवाइस करते हैं एक दूसरे को, अरे चश्मा है ना ज्यादा नहीं मत पहनना, नहीं तो उसका हैबिट हो जाता है। प्लीज दिस इज अ रॉन्ग एडवाइस, अगर आपको नंबर है तो पहनना ही है, डोंट टेल योर चाइल्ड नॉट टू यूज, इवन फॉर एडल्ट अगर नंबर है तो प्लीज अकॉर्डिंग टू योर डॉक्टर्स एडवाइस यूज द ग्लासेस रेगुलरली। अच्छी तरह से ब्लिंक करना, कम्प्लीटली ब्लिंक करना, स्पेशली जब आपका कंटिन्यूअस कंप्यूटर या मोबाइल यूज हो या इवन पढ़ाई कंटिन्यूअसली हो रहा हो, पोस्चर अच्छा रहना चाहिए। सो आई थिंक फ्रेंड्स विथ ऑल दिस आई थिंक होपफुली आप सब लोगों को ये जो आज का वेबिनार है उसका आपको फायदा कुछ तो हुआ होगा। थैंक यू सो मच, थैंक यू वंस अगेन टू इनर व्हील फॉर गिविंग मी एन अपॉर्चुनिटी टू स्पीक टू यू ऑल, टू इंटरेक्ट विथ यू ऑल, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू अनघा मैडम, डॉक्टर अनघा मैडम, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। आणि खरोखर आम्ही आज हे लेक्चर मला तर खूपच आवडलं, मी आताच 24 inch स्क्रीन पासून लांब आहे, इम्प्लिमेंटेशन सुरू केलेलं आहे आताच इमिजिएटली। आणि सगळ्यांना मला सांगायचं आहे की आज आपण हे लेक्चर म्हणजे युट्यूब वर पण जे जॉईन झालेले आहेत आणि झूम वर पण जे आहेत त्यांनी सगळ्यांनी जे ज्या ज्या काही टिप्स आज आपल्याला अनघा मॅडमनी दिलेल्या आहेत त्या जरूर आचरणात आणा। आपल्या डोळ्यांची काळजी ही आपणच घ्यायची आहे आणि डोळे आहे तर सर्व काही आहे, त्यामुळे आज अनघा मॅडमनी जे अमूल्य मार्गदर्शन आपल्याला केले आहे, मी अनघा मॅडमचे मनपूर्वक आणि दुसऱ्यांदा त्यांनी आपल्याला हे वेळ दिलेला आहे खूप खूप मनापासून मॅडम आपले धन्यवाद। आणि ह्या युट्यूब ह्याच्यासाठी युट्यूब सुरू करण्यासाठी आणि आमचे बॅक ऑफ द स्क्रीन ज्यांनी काम केलेलं आहे ते आमच्या पूनम बोबडे आमच्या सेक्रेटरी, त्यांनी पण याच्यासाठी भरपूर मेहनत घेतलेली आहे, पूनमचे पण खूप मनपूर्वक धन्यवाद। सेक्रेटरी जरी असली तरी तिने ह्याच्यासाठी मेहनत घेतलेली आहे। डॉक्टर अनुसूया मॅडम या प्रोजेक्टच्या कोऑर्डिनेटर आहेत आणि दुसऱ्यांदा प्रोजेक्ट करण्यासाठी त्यांनी सुद्धा मेहनत खूप घेतलेली आहे। अनुसूया मॅडमचे पण खूप धन्यवाद। आज सगळेजण या वेबिनारसाठी जॉईन झालेले आहेत मेंबर्स, सगळ्या मेंबर्सचे, अनघा मॅडमच्या पण टीमचे सगळ्यांचे मनपूर्वक मी आभार मानते आणि ऑफिशियली आभार प्रदर्शन करण्यासाठी मी आपल्या अनुसूया मॅडम यांना 2 शब्द 2 मिनिट बोलण्याची विनंती करते। अनुसूया मॅडम अनम्यूट कीजिए मैम। हाँ, थैंक यू प्रेसिडेंट रोहिणी। फर्स्ट ऑफ ऑल आई इमेंसली थैंक डॉक्टर अनघा हेरोर फॉर गिविंग अस सच ए ब्यूटिफुल लेक्चर इन सच ए वास्ट सब्जेक्ट इन अ वेरी वेरी सिंपल वे एंड आई एम श्योर एवरीबडी हैज अंडरस्टूड प्रॉपरली एंड फॉर एक्सेप्टिंग एक्चुअली दिस accepting this webinar, re-webinar, I mean, adjusting her precious time for us to explain it so clearly. Thank you very much, Dr. Anagha Herur. Thank you, ma'am. And I thank all headmasters, headmistress, teachers, and their relatives, friends, everybody for attending this webinar. And the stars of the day today, children, I mean, we have to thank them for attending this webinar and understanding this eye care problem due to the online education and other things. And take home message is get detailed eye checkup done regularly. I mean, not once in a way, it is regularly you should do. And please don't wait for the symptoms. And Dr. Anagha Herur Madam ne itna symptoms bataya hai. But please don't wait for the symptoms. Before that, you just go to Dr. Anagha Herur and get the eye checkup, detailed eye checkup regularly. And last but not least,
I thank our President Rohini, Secretary Poonam, and all other my members for making this program a grand success. Wish you all a very happy Friendship Day. Enjoy the Friendship Day. Thank you. Thank you. Yes. Thank you. Thank you, Anusuya Madam. Really, I forgot today is Friendship Day. And happy Friendship Day to all my friends, Dr. Anaga Ma'am, Dr. Anusuya Ma'am, all the parents, all the teachers. आजचा हा पूर्ण प्रोग्राम रेकॉर्ड झालेला आहे युट्यूब व्हिडिओ मध्ये आणि आपल्या इनरव्हील क्लब ऑफ डोंबिवली ईस्ट या आपल्या युट्यूब चॅनेलवर हा व्हिडिओ सगळ्यांना अवेलेबल होणार आहे. तर तुम्ही हा पुन्हा रिपीट बघायचा असेल तर रिपीट बघू शकता. आणि इनरव्हील क्लब ऑफ डोंबिवली ईस्ट ह्या चॅनेलला आपण सबस्क्राईब करावं सर्वांनी. आणि इनरव्हीलचे सगळे प्रोग्राम आपल्याला युट्यूबद्वारे इथून पुढे बघू शकता आपण. आणि हा अनघा मॅडमचा तर व्हिडिओ आपण पुन्हा एकदा जरूर बघावा आणि त्यांनी दिलेल्या सगळ्या टिप्स आचरणात आणाव्या आणि आपले डोळे सुंदर ठेवावेत. येस, धन्यवाद. थँक्यू सगळ्यांना, मनपूर्वक धन्यवाद. हॅपी संडे, हॅपी फ्रेंडशिप डे टू ऑल. थँक्यू अनघा मॅडम.